हेलो स्टूडेंट्स, एज यू नो कि हमने लास्ट सेशन में एसएन रिएक्शन मैकेनिज्म के बारे में पढ़ा। एसएन रिएक्शन में हमने पढ़ा कि दैट इज जब व्हेन द अल्किल हैलाइड इट अंडरगो द प्रोसेस ऑफ सब्स्टिट्यूशन, सो द न्यूक्लियोफाइल दैट गेट सब्स्टिट्यूटेड द अनदर न्यूक्लियोफाइल फ्रॉम द अल्किल हैलाइड। सो वी विल हैव अ जनरल रिएक्शन, इट इज लाइक दिस कि Rx व्हेन it is having a suppose some kind of a nucleophile that is OH negative, it gets substituted the X that is of formation of alcohol, and X it will be X as a living group, right? So when we studied the SN reaction mechanism, we come across the point that is कि जब SN reaction mechanism होता है तो ये alkyl halide that form the product which is having a same type of configuration, yeah, it is having a different type of configuration. So as we discussed in the SN, there are two types of mechanism, SN1 and SN2 mechanism, that is unimolecular nucleophilic substitution reaction and bimolecular nucleophilic substitution reaction. And we studied that is in SN reaction and in the SN1 reaction mechanism, if we are having a Rx and it has been attacked by the any nucleophile, so in SN1 we have a two products, that is we are having suppose OH R and this is R OH like this. If we take an example, we will have this kind of a configuration. It is just a representative where I just suggested the position of the OH. So when the alkyl halide get attacked by the OH negative, may possible that whatever the alkyl group or the carbon which is attached with the X, they having the OH in its product, it is having a same type of position related to the X, or it is having an opposite position to related with the X. So if same position that has been occupied by the OH of the X, then we generally consider it is as a retention of configuration. मतलब जैसे हमारे पास alkyl halide था वैसा का वैसा ही product हमें मिल गया। लेकिन अगर OH की position compared to the X product में अगर उसके opposite में निकल आती है, so we generally consider it is of inversion of configuration and we noted it as a Walden inversion. ठीक है? तो ये process था। और SN2 में हमने देखा था कि जब Rx get attacked by OH negative, so we generally have this kind of a particularly configuration. It is only one type of product that has been formed and it is having exactly opposite position to that of the X, so there is only a one kind of a product in SN2 mechanism, as it is a one step mechanism, one breaking making ek hi step mein hota hai, to jiski wajah se yahan pe OH jo hai wo X ke opposite side se attack karke wahan pe attach hota hai. Theek hai, to ise humne kaha tha inversion of configuration. अब ये सही में है या नहीं है, क्योंकि जब हम लोग प्रोडक्ट लिखते हैं, सपोज मेरे पास में एक हाथ एग्जांपल इस तरह से है, दैट इज ऑफ सी, ओके, दैट इज एच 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 एंड बी आर, मैंने CH3Br लिख लिया। अब इसमें तो पता नहीं चलेगा, ये तो हमने स्ट्रक्चर टू डायमेंशनल में निकाला है, टू डायमेंशनल में पता नहीं चलता है कि किसकी पोजिशन कहाँ पे होती है, तो जिसकी वजह से हमें ये भी नहीं पता चलेगा कि जब ये Br OH से मैं रिप्लेस करता हूँ तो ये OH से रिप्लेस करने के बाद में सही में जो Br की पोजीशन है, Br को ही रिप्लेस कर रहा है, लेकिन इन द पर्टिकुलर शेप ऑफ द मॉलिक्यूल वेदर द Br दैट हैज बीन गेट रिप्लेसेस बाय द OH हैविंग अ सेम टाइप ऑफ पोजीशन और इट इज हैविंग अ डिफरेंट पोजीशन रादर देन द Br, ओके। तो इसका जो पर्टिकुलरली सॉल्यूशन है वो सॉल्यूशन हमें मिलता है इन द नेक्स्ट टॉपिक। मतलब हमारे पास प्रॉब्लम ये है कि जब ये OH इस पर अटैक करेगा तो OH उस पर्टिकुलर अल्किल हैलाइड में जो उसका कॉन्फिगरेशन या ज्योमेट्री रहेगी, उस ज्योमेट्री में जो X की पोजीशन है वही पोजीशन OH की रहती है या फिर बदल जाती है। इस चीज को हमें क्या करना है, डिटरमाइन करना है, ऐसे बोल सकते हैं, या फिर हमें इसको प्रूव करना होगा कि इस तरह से ऐसे दो प्रोडक्ट्स कैसे मिल सकते हैं, या फिर दो प्रोडक्ट्स मिलते भी है तो हाउ यू कैन प्रूव कि वहां पे दो प्रोडक्ट्स मिल रहे हैं, क्योंकि यहां पर भी ROH है, यहां पर भी ROH है, इसकी जस्ट आपने पोजीशन अलग अलग लिख ली। ठीक है, तो पोजीशन अलग लिख ली तो पोजीशन मैकेनिज्म के हिसाब से तो अलग अलग आ ही जाती है, प्रॉब्लम वो नहीं है,
लेकिन आप उसको प्रूव कैसे करोगे कि वेदर इट विल गोज इन अ डिफरेंट पोजिशन इन द डिफरेंट मैकेनिज्म्स, ठीक है। तो इसके लिए एक कंसेप्ट है जिसपे से हम किसी भी पर्टिकुलर मॉलिक्यूल में अगर सपोज वो कंडीशन को फॉलो करता है तो वी कैन प्रूव वेदर इधर SN1 और SN2 अगर वो कौन सा मैकेनिज्म जो भी मैकेनिज्म होगा उसमें मिलने वाले प्रोडक्ट्स दो हैं, एक है और उनका स्ट्रक्चर, ठीक है। तो इसके लिए विल हैव अ टाइटल टुडे इट इज दैट इज ऑफ स्टीरियोकेमिस्ट्री ऑफ SN रिएक्शन, ठीक है, स्टीरियोकेमिस्ट्री ऑफ SN रिएक्शन। अब ये स्टीरियोकेमिस्ट्री ये वर्ड जो है स्टीरियोकेमिस्ट्री वर्ड हमने डिस्कस किया था एंड इन दैट वी हैव डिस्कस वन टॉपिक दैट इज आइसोमेरिज्म। तो वी आर हैविंग टू टाइप्स ऑफ बेसिकली आइसोमेरिज्म, एक स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म होता है और दूसरा स्टेरियो आइसोमेरिज्म होता है। तो ये जो पर्टिकुलरली स्टेरियो आइसोमेरिज्म होता है ये जनरली थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर के हिसाब से दिखाया जाता है, और अगर हम लोग थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर डिस्कस करते हैं तो वी आर हैविंग एन एग्जैक्ट पोजिशन कि एग्जैक्टली कहां पर वो चेंजेस हो रहे हैं। जैसे कि थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर में हम लोग उसे रिप्रेजेंट इस तरह से करते हैं कि सपोज कार्बन है और कार्बन की वैलेंस चार है, तो बॉन्ड चार अगर है उसमें तो चार बॉन्ड में से ये जो दो बॉन्ड है ये इस तरह से दिखाए जाते हैं और जो नेक्स्ट बॉन्ड है वो नेक्स्ट बॉन्ड मैंने सपोज इस तरह से दिखाई दिया, ठीक है, और आफ्टरवर्ड्स द नेक्स्ट वन इज लाइक दिस। तो ये जो बॉन्ड होते हैं बट वी हैव ड्रॉ इन अ सॉलिड लाइन, सो वी जनरली कंसिडर दे आर इन द प्लेन, मतलब थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर अगर कंसिडर करते हैं तो ये दो बॉन्ड वो थ्री डायमेंशनल में कहां पर रहेंगे, इन द प्लेन में रहेंगे, ठीक है। सो आफ्टरवर्ड्स ये जो बॉन्ड होता है जिसे हम लोग डैश वेज कहते हैं, ठीक है, डैश वेज की तरह अगर इसे दिखाया गया है सो इट गोज आउट ऑफ द प्लेन। ये जो दोनों बॉन्ड है ये दोनों बॉन्ड आउट ऑफ द प्लेन जाते हैं, उसमें से ये जो जाता है ये जाता है बैक साइड, इट गोज टू द बैक साइड, और ये जो होता है दैट इज व्हाट इज इज कॉल्ड एज अ सॉलिड वेज। इसे क्या कहा जाता है, सॉलिड वेज, ये डैश वेज हो गया और ये होता है सॉलिड वेज। सॉलिड वेज जो दिखाया जाता है वो जनरली रिप्रेजेंट करता है दैट इज इट कम्स इन द प्लेन टू द फ्रंट साइड। मतलब मान लो अगर ये प्लेन है, ये बोर्ड अगर प्लेन है तो ये बोर्ड में ये जो दो बॉन्ड्स है ये दो बॉन्ड्स बोर्ड के प्लेन में रहेंगे, ये जो बॉन्ड रहेगा जिसे मैंने डैश वेज की तरह दिखाया है वो इस प्लेन के कहां जाएगा, बैक साइड में जाएगा, ओके। और ये जो सॉलिड वेज है ये सॉलिड वेज ये कहां आएगा, फ्रंट साइड में आएगा। तो ये दोनों जो बॉन्ड होते हैं ये कहां जाते हैं, आउट ऑफ द प्लेन, ठीक है, और ये कहां रहता है, इन द प्लेन। तो ये होता है रिप्रेजेंटेशन फॉर द थ्री डी स्ट्रक्चर, ठीक है। अब थ्री डी स्ट्रक्चर में जब हम डिस्कस करेंगे तो ही हमें पता चलता है कि स्टीरियोकेमिस्ट्री के हिसाब से वहां पर सही में जो पोजीशन ऑक्यूपाई होने वाली है वो सेम है या फिर डिफरेंट है, ठीक है। सो विल गो विद दिस वन। सो अब ये स्टीरियोकेमिस्ट्री SN रिएक्शन की डिस्कस करने के लिए उसमें और एक चीज जो आइसोमेरिज्म है उसमें, स्टीरियो आइसोमेरिज्म में, तो स्टीरियो आइसोमेरिज्म में एक टाइप का आइसोमेरिज्म होता है दैट इज कॉल्ड एज ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म, ठीक है। तो वो ऑप्टिकल एक्टिविटी जो है वो कंसेप्ट यहां पे उन्होंने यूज किया है। So we'll go with this one, that is of optical activity. ये हमारे पास में ये टॉपिक आ गया अभी, ठीक है। इस पे से हम प्रूव करेंगे कि SN रिएक्शन में रिटेंशन होता है या फिर इन्वर्शन होता है। पहले हम लोग ऑप्टिकल एक्टिविटी के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं कि व्हाट एग्जैक्टली द कंसेप्ट इज, ठीक है। देखो सबसे पहले ये जो ऑप्टिकल एक्टिविटी होती है ये ऑप्टिकल एक्टिविटी दिखाने के लिए आपके कंपाउंड में, मतलब जो भी आप सब्सट्रेट ले रहे हो, जैसे मैंने अभी यहां पर सपोज सब्सट्रेट में क्या ले लिया, फॉर एग्जांपल अल्किल हैलाइड ले लिया, अल्किल हैलाइड ले लिया, तो इसका मतलब ये हुआ कि ये इस तरह से सी एक्स कर दिया, ठीक है, या फिर हम लोग एग्जाम्पल में ही ले लेते हैं दैट इज सपोज मैंने बी आर इसको अटैच कर दिया। अब ये अल्किल हैलाइड ऑप्टिकल एक्टिविटी दिखाएगा या नहीं दिखाएगा, सो इट्स अ वेरी सिंपल थिंग। अगर आपके पास में स्ट्रक्चर है तो आप बता सकते हो कि स्ट्रक्चर में इफ सपोज द कार्बन एटम इज चिरल और असिमेट्रिक, ठीक है, अगर कार्बन एटम चिरल या असिमेट्रिक है तो वो ऑप्टिकल एक्टिविटी दिखा सकता है। अब व्हाट इज द नेक्स्ट पॉइंट, व्हाट डू यू मीन बाय चिरल कार्बन। अभी जो चिरल कार्बन एटम होता है ये हम कैसे बता सकते हैं कि चिरलिटी माने क्या होता है या फिर चिरल या असिमेट्रिक कार्बन मतलब क्या होता है।
तो चिरल कार्बन का मतलब ये होता है कि सपोज मैंने यहाँ पे देखो दो स्ट्रक्चर डिफाइन कर दिए, यहाँ पे बी आर लिख लिया, यहाँ पे ए, यहाँ पे बी, और यहाँ पे सपोज डी लिख लिया, ठीक है। और भाई मैंने दूसरा स्ट्रक्चर इस तरह से लिख लिया, आई एम हैविंग एच एच एंड सपोज सी एच थ्री एंड दैट इज ऑफ बी आर, इस तरह से। अब ये दोनों स्ट्रक्चर में अगर हम देखते हैं, चलो ठीक है यहाँ पर भी हम लोग एग्जैक्टली मॉलिक्यूल ही लिख लेते हैं। If I am having suppose CH3, if it is of I and suppose I am having that is of OH, suppose इस तरह से कोई मॉलिक्यूल है हमारे पास, ठीक है। तो इस कार्बन में और इस कार्बन में क्या डिफरेंस है, मैंने जो नोट किया है, ये कार्बन इस तरह का कार्बन है जहां पर इस कार्बन की चारों वैलेंसीज डिफरेंट है ना, यहाँ पे बी आर सी एस थ्री आई और ओ एच है, तो इनकी चारों वैलेंसीज क्या होगी, डिफरेंट होगी। जिस कार्बन की चारों वैलेंसीज डिफरेंट होती है उसे कौन सा कार्बन कहा जाता है, चिरल, या फिर दूसरा नाम क्या बताया गया है, असिमेट्रिक कार्बन। लेकिन अगर चारों में से दो भी वैलेंसीज उसकी अगर सेम है, ठीक है, दो की जैसे यहाँ पे देखो यहाँ पर कितनी वैलेंसीज, ये एच एच है मतलब दोनों वैलेंसी क्या होगी, सेम होगी। यहाँ पे सी एस थ्री भी आर, भले ये दो डिफरेंट है लेकिन दो वैलेंसीज क्या होगी, सेम होगी। तो ये कार्बन को हम लोग क्या नहीं कह सकते, चिरल नहीं कह सकते, इज इट ओके, ठीक है। तो इसे कहा जाता है चिरल कार्बन, तो हम लोग इसे लिख सकते हैं जैसे मैंने एग्जाम्पल में से बताया आपको, That is what if all the four valencies, if all the four valencies of carbon atom is different. Actually, statement में ऐसे भी होता है कि that all the four valencies of the carbon are satisfied by the different atoms or groups. ठीक है, तो इस तरह से अब डिफरेंट है इसका मतलब क्या हो गया, वो डिफरेंट एटम से या फिर डिफरेंट ग्रुप से क्या हो, सेटिस्फाई हो, ठीक है। सो ऑल द फोर वैलेंसीज ऑफ द कार्बन एटम इफ इट इज डिफरेंट देन इट इज कॉल्ड एज व्हाट टाइप ऑफ कार्बन, इट इज कॉल्ड एज अ चिरल कार्बन एटम, ठीक है। तो ये बन गई इसकी बेसिक पर्टिकुलर कंडीशन कि जिस पर्टिकुलर कार्बन को हम लोग चिरल कह सकते हैं वही क्या दिखा सकता है, ऑप्टिकल एक्टिविटी दिखा सकता है। सो दैट्स अबाउट दैट इज ऑफ चिरल कार्बन एटम, या फिर उसे क्या कह सकते हैं हम लोग, असिमेट्रिक कार्बन एटम भी कह सकते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पे एक एग्जांपल इस तरह से अगर लिख लेता हूँ, इट इज लाइक दिस, देखो तो यहाँ पे क्या हो गया, ये बी आर हो गया, यहाँ पे मैंने सी एस थ्री लिख लिया, यहाँ पे मैंने सी टू एच फाइव लिख लिया, ठीक है, और यहाँ पे लिख लिया सपोज सी थ्री एच सेवन, तो ये मिथाइल ग्रुप है, ये इथाइल है, और ये कौन सा है, ये प्रोपिल ग्रुप है, तो इथाइल मिथाइल प्रोपिल एंड लाइक दिस दैट इज ऑफ बी आर, तो ऑल फोर वैलेंसीज गेट डिफरेंट, सो नेचुरली दिस कैन कंसीडर एज ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड। मैं डायरेक्टली लिख रहा हूं यहाँ पे ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड। तो ये क्यों मैंने ऐसे लिख लिया ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड, क्योंकि ये कंपाउंड में ये जो कार्बन है जिसे मैं एस्टेरिक या फिर स्टार से दिखा रहा हूं, वो स्टार से दिखाया हुआ कार्बन कैसा है, असिमेट्रिक या चिरल है, जिसकी चारों वैलेंसीज कैसे है, डिफरेंट ग्रुप से या फिर एटम से सेटिस्फाइड है। अब अगर ये ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड है तो नेचुरली ये क्या दिखाएगा, ऑप्टिकल एक्टिविटी दिखाएगा, इज दैट ओके, ठीक है। तो ये कंसेप्ट समझ में आ गया कि ऑप्टिकल एक्टिविटी के लिए सबसे पहली कंडीशन क्या होनी चाहिए, उस कंपाउंड में कौन सा कार्बन चाहिए हमें, चिरल कार्बन चाहिए। चिरल कार्बन का मतलब क्या हुआ, चारों वैलेंसीज डिफरेंट होगी, डिफरेंट अगर चारों वैलेंसीज है तो फिर उस कंपाउंड को हम लोग क्या कह सकते हैं, ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड कह सकते हैं, इज दैट ओके, ठीक है। इसमें और भी काफी सारी टर्म्स है, सो वी विल गो विद दिस वन, ठीक है। देखो अब ऑप्टिकल एक्टिविटी में सबसे पहले अगर हम लोग प्रोसेस के इससे जाते हैं तो उसमें क्या होता है, देखो जैसे कि इफ आई विल ड्रॉ द पर्टिकुलर थिंग्स और उसके बाद में मैं एक एक टर्म को एक्सप्लेन करूंगा। जैसे कि मैं एक डायग्राम निकाल लेता हूं, यहाँ पे सबसे पहले मैंने ये निकाल दिया देखो, ठीक है। अब ऑप्टिकली बोल दिया तो ऑप्टिक्स आ गया, ऑप्टिक्स का मतलब होता है लाइट का यूज करना, ठीक है, फाइन। तो हम लाइट का यूज करके डिफाइन करेंगे कि हमारे पास में जो कंपाउंड बना है वो सही में जो हमने सब्सट्रेट लिया है उसी तरह से है या फिर डिफरेंट है, ठीक है, ओके, फाइन। सो देखो यहां पे मैंने ये तीन चीजें जो निकाली है उसको मैं डिफाइन कर लेता हूं। सो दैट इज कॉल्ड एज ऑर्डिनरी लाइट, ऑर्डिनरी लाइट, ठीक है, जो हम लोग जनरली यूज करते हैं दैट इज कंसिडर्ड एज अ ऑर्डिनरी लाइट। ये जो है इसे मैंने नाम दे दिया पोलराइजर।
तो पोलराइजर है तो कुछ ना कुछ पोलराइज करेगा, तो इसे मैं नाम देता रहता हूं निकोल्स प्रिज्म। ये जनरली यूज किया जाता है एज अ पोलराइजर, ठीक है। और ये मैंने लिख लिया दैट इज कॉल्ड एज प्लेन ऑफ पोलराइज लाइट, प्लेन ऑफ पोलराइज लाइट, इसे हम क्या कह सकते हैं इन शॉर्ट पीपी। ओके, सो आई विल डिफाइन दिस। ऑर्डिनरी लाइट माने क्या होता है? ऑर्डिनरी लाइट इसका मतलब ये होता है कि ये लाइट जब प्रोपोगेट होगा, मतलब ये ट्रेवल करेगा, तो ट्रेवल करते वक्त क्या होगा कि लाइट जनरली वेव नेचर में जनरली ट्रेवल करता है। इसका मतलब ये होता है कि जब वो ट्रेवल करता है, इस लाइन ऑफ प्रोपोगेशन जो भी होगी उस लाइन ऑफ प्रोपोगेशन के अगेंस्ट वो क्या करेगा, दैट इज इट विल वाइब्रेट इन इट्स प्लेन। सो ये देखो, अगर मैंने ये सेंटर ऑफ पॉइंट जो है, ये सेंटर ऑफ पॉइंट अगर मैंने कंसिडर कर लिया कि ये लाइट इस तरह से ट्रेवल कर रहा है, मतलब इस तरह से अगर वो ट्रेवल कर रहा है, तो ये अगर उसका लाइन ऑफ प्रोपोगेशन है तो ये ऐसे भी ट्रेवल कर सकता है, ऐसे भी ट्रेवल कर सकता है ना, सॉरी इट विल वाइब्रेट इन दिस प्लेन, सॉरी। सो ये क्या हो गया उसका प्लेन ऑफ वाइब्रेशन, ये क्या हो गया उसका प्लेन ऑफ वाइब्रेशन। तो ये हर कोई पर्टिकुलर प्लेन में क्या करता है, ऑल पॉसिबल प्लेन में वो क्या कर सकता है, दैट विल बी वाइब्रेट। सो ऐसा अगर हमारे पास में लाइट है जो उसके लाइन ऑफ प्रोपोगेशन के अगेंस्ट किसी भी प्लेन में वाइब्रेट हो सकता है, तो उसे क्या कहते हैं, ऑर्डिनरी लाइट कहते हैं, ठीक है। अब ये ऑर्डिनरी लाइट तो हमें नहीं चाहिए, इसमें से हमें किसी एक ही पर्टिकुलर वाइब्रेशन को अगर सिलेक्ट करना है ताकि जब हम वो लाइट यूज करेंगे तो मैंने सपोज यही वाइब्रेशन को सिलेक्ट करना है, ये वाले वाइब्रेशन को मुझे कैंसिल कर देना है, तो जब मुझे एक ही एक ऐसी लाइट मिलेगी जिसमें एक ही टाइप का वाइब्रेशन होगा तो उसे ऑर्डिनरी नहीं कहेंगे। ऑर्डिनरी किसे कहेंगे, जो ऑल पॉसिबल प्लेन में क्या हो सकता है, वाइब्रेट हो सकता है, ठीक है। तो उसके बाद हम क्या करेंगे, अगर हमें सपोज यही पर्टिकुलर वाइब्रेशन चाहिए तो ये वाले जो वाइब्रेशन है बाकी के वाइब्रेशन को हमें क्या करना होता है, कैंसिल करना होता है, जिसके लिए हम उसे किसमें से पास करते हैं, पोलराइजर में से पास करते हैं। पोलराइजर में से अगर मैंने पास कर लिया तो दैट इज विल अलाउ ओनली वन टाइप ऑफ वाइब्रेशन। जैसे कंपेयर करो कि सपोज ये एक पर्टिकुलर पोलराइजर है, जैसे कि ये दो प्लेन्स है और ये दो प्लेन्स को मैंने इस तरह से डिस्टेंस पे रखा है, ठीक है। अगर यहां से कोई लाइट आती है तो ये लाइट जब इस पर्टिकुलर कैविटी में से पास होगी, तो जब कैविटी में से पास होगी तो कैविटी में से पास होते वक्त ऑर्डिनरी लाइट में तो सभी तरह से वाइब्रेशन हो रहे हैं, लेकिन इसमें से जो पास होने वाला वाइब्रेशन कैसा चाहिए, इस पर्टिकुलर जो स्लिट या कैविटी है इसको वो कैसे चाहिए, पैरेलल चाहिए, तभी वो इसमें से क्या होगा, पास हो जाएगा, ठीक है। जैसे अब देखो यहां पर मैंने ये स्लिट निकाल लिया, ठीक है, ये कोई स्लिट है, अब ये स्लिट में से ये लाइट पास होने वाली है, तो ये स्लिट में से कौन सी लाइट पास होगी या फिर कौन से वाइब्रेशन पास होंगे, जो पर्टिकुलर वाइब्रेशन ऐसे होंगे, ठीक है ना, दैट विल वाइब्रेट इन दिस वे। तो ये वाले जो पर्टिकुलर वाइब्रेशंस लाइट से निकलने वाले हैं ये आराम से इसमें से क्या हो सकते हैं, पास हो सकते हैं, लेकिन ये वाले जो वाइब्रेशंस है ये वाले वाइब्रेशंस पास होंगे नहीं होंगे, ये देंगे रिस्ट्रिक्टेड वन दैट या फिर कैंसिल हो जाएंगे, ठीक है, ध्यान में आ रहा है। तो जब ये पर्टिकुलर पोलराइजर में से लाइट पास करेंगे तो पोलराइजर में से निकलने वाली जो लाइट रहेगी उसमें क्या रहेगा, सिंगल वाइब्रेशन रहेगा, ठीक है। तो इसका मतलब ये हो गया कि ये क्या करेगा, एक ही प्लेन में, देखो ये सिंगल प्लेन है, ये सिंगल प्लेन में क्या हो रहा है, वाइब्रेट हो रहा है, इसीलिए इसको क्या कर दिया, पोलराइज कर दिया, एंड दैट इज व्हाई इट इज कॉल्ड एज अ प्लेन ऑफ पोलराइज लाइट, ठीक है। इसे दूसरा एक नाम दिया गया है, दैट इज कंसिडर्ड एज अ मोनोक्रोमैटिक लाइट, मोनोक्रोमैटिक लाइट। अब मोनोक्रोमैटिक लाइट का मतलब क्या होता है कि दैट इज मोनोक्रोमैटिक लाइट मतलब इट इज हैविंग अ सिंगल टाइप ऑफ वेवलेंथ, ठीक है। जिस पर्टिकुलर लाइट में सिंगल वेवलेंथ होती है तो उसे क्या कहा जाता है, मोनोक्रोमैटिक लाइट, ठीक है। सो दिस इज अवर रिक्वायरमेंट फॉर डिटरमिनिंग द ऑप्टिकल एक्टिविटी एक्सपेरिमेंटली। तो दैट इज ये ऑर्डिनरी, देखो हम लोग लाइट का यूज कर रहे हैं तो नेचुरली इट इज हैविंग अ नेम एज ऑप्टिकल, ओके। सो दैट इज ऑर्डिनरी लाइट को हमने क्या कर दिया, पहले पोलराइज कर दिया बाय पासिंग थ्रू द पोलराइजर। सो ये क्या बन गया, प्लेन पोलराइज लाइट। अब इस पे से कैसे पता चलेगा कि दैट पर्टिकुलरली द कंपाउंड इट इज हैविंग द सेम टाइप ऑफ कॉन्फिगरेशन या फिर डिफरेंट टाइप ऑफ कॉन्फिगरेशन। देखो अगर हमारे पास में एक ही टाइप का अगर कॉन्फिगरेशन है तो हमें कुछ ऐसे ऑब्जर्वेशंस मिलेंगे जो सबके लिए कैसे रहेंगे, इक्वल रहेंगे। जैसे कि अगर सपोज मैंने दो एग्जांपल्स ले लिए इस तरह से, ये देखो ए बी दैट इज ऑफ डी और मैंने यहां पे बी आर लिख लिया, मतलब ये कंसीडर करो कि ये एक अल्किल हैलाइड है,
ठीक है। और दूसरा मैंने ये एग्जांपल ले लिया, दैट इज ए बी डी, और यहां पे मैंने लिख लिया ओ एच। मैंने क्या कर दिया, ये एसएन रिएक्शन कर दी। इस बीआर को मैंने कहां से सब्स्टिट्यूट कर दिया, ओ एच से सब्स्टिट्यूट कर दिया। अब अगर बीआर को ओ एच से सब्स्टिट्यूट करने के बाद मेरे पास जो अल्किल हैलाइड था, ये देखो ये कौन है, अल्किल हैलाइड है, और ये कौन है, अल्कोहल है, ठीक है। अब मेरे पास जो अल्किल हैलाइड था, वो अल्किल हैलाइड का जो भी स्टेरियो पर्टिकुलर स्टेरियो केमिस्ट्री के हिसाब से जो भी कॉन्फ़िगरेशन रहेगा, वही कॉन्फ़िगरेशन अल्कोहल का है या नहीं है, ये मुझे ऑप्टिकल एक्टिविटी से पता चल जाएगा, ठीक है। क्यों, क्योंकि सपोज OH की पोजीशन Br की पोजीशन जैसी ही है, तो नेचुरली उसका जो पर्टिकुलर स्टेरियो केमिस्ट्री रहेगी वो सेम रहेगा, मतलब कॉन्फ़िगरेशन सेम रहेगा। तो ये अगर समझो इसमें मुझे सेम ऑब्जर्वेशन दे रहा है, ये प्रोसेस में ये अगर मुझे सेम ऑब्जर्वेशन देगा, तो नेचुरली इसका जो कॉन्फ़िगरेशन ये और इसका कॉन्फ़िगरेशन दोनों का सेम है, तो ये भी वही ऑब्जर्वेशन देगा, ध्यान में आ रहा है, ठीक है। तो हम लोग थोड़ा सा आगे चलते हैं। देखो अब क्या करना होता है आगे, ये जो प्लेन पोलराइज लाइट है, ये प्लेन पोलराइज लाइट को आपको एक सोल्यूशन में से पास करना होता है। देखो ये मैंने टेस्ट ट्यूब ले लिया सपोज, और ये टेस्ट ट्यूब में मैंने क्या बना लिया, सोल्यूशन बना लिया। किसका सोल्यूशन, जिस पे हम लोग एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, हमें क्या डिटरमाइन करना है, कॉन्फ़िगरेशन किसका, कंपाउंड का। तो मैंने क्या कर दिया, यहाँ पे एक कंपाउंड का सोल्यूशन ले लिया, मैं यहाँ पे लिख लेता हूं, दैट इज नथिंग बट व्हाट, इट इज अ सोल्यूशन ऑफ ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड, ठीक है। तो ये मैंने सोल्यूशन ले लिया। अब सोल्यूशन ऑफ ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड में एक्चुअली है क्या, ये या फिर ये, इन दोनों में से मैंने कोई एक कंपाउंड उसमें डाल दिया है, ठीक है, सोल्युबल कर लिया है। अब ये सोल्युबल करने के बाद में मेरे पास में क्या होता है, देखो इफ सपोज आई पासेस दिस प्लेन पोलराइज्ड लाइट थ्रू दिस ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड सोल्यूशन, देन हो सकता है कि ये पर्टिकुलरली जो वाइब्रेशन अभी मेरे पास में मिल रहे हैं, इनका एंगल ऑफ वाइब्रेशन क्या हो जाता है, दैट हैज बीन चेंजेस, ठीक है। जैसे कि अगर मैंने पॉसिबली इस तरह से उसे निकाल दिया, देखो ये मेरे पास में जब मैंने इसमें से पास किया, तो पास करने के बाद में मुझे इस तरह से पर्टिकुलर वाइब्रेशन के एंगल में चेंजेस मिल रहे हैं, ठीक है ना, ये इस तरह से। तो ये अगर चेंजेस है, तो इसका मतलब ये हुआ कि दैट इज ये जो पीपीएल है एक पर्टिकुलर एंगल से क्या हो गया, रोटेट हो गया। जैसे कि इसको अगर हम लोग कंसिडर करते हैं और इसे कंसिडर करते हैं, तो ये जब इसमें से पास हो रहा था, तो इसका एंगल इस तरह से क्या हो गया, चेंज हो गया। मतलब ये कहां कैसे घूम गया, आरएचएस, मतलब राइट हैंड साइड में वो क्या हो गया, उसका एंगल चेंज हो गया। इसका मतलब हम उसे दूसरा नाम दे सकते हैं, इट रोटेट इन क्लॉकवाइज फैशन, ठीक है। अगर सपोज ये भी हो सकता है कि दैट विल बी रोटेटेड इन एंटी क्लॉकवाइज, मैं यहां पे और लिख लेता हूं, ये दोनों में से कुछ एक होगा, ठीक है। ये यहां पे मैंने दूसरा एक स्ट्रक्चर निकाल लिया, जिसमें मैंने बता दिया कि ये जो वाइब्रेशंस है, ये वाइब्रेशंस कैसे जा रहे हैं, अकॉर्डिंग टू दैट पर्टिकुलरली पीपीएल इट विल रोटेटेड इन अ विच फैशन, देखो इस तरह से जा रहा है ना, ये इस तरह से हो गया। तो ये क्या हो गया, यहाँ पे एलएचएस हो गया, एलएचएस माने लेफ्ट हैंड साइड में रोटेट हो गया। तो इसे हम लोग क्या बता सकते हैं, दैट इज कंसिडर्ड एज एंटी क्लॉकवाइज फैशन, ठीक है। देखो आपके पास में दो पॉसिबिलिटीज आ गई, जो प्लेन पोलराइज लाइट होता है वो असिमेट्रिक कार्बन वाले पर्टिकुलर कंपाउंड में से, अगर ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड में से अगर हम लोग पास करते हैं, तो ये जो पर्टिकुलर ओरिजिनल वाइब्रेशन होता है उसका एंगल क्या हो जाता है, चेंज होता है। एंगल ऑफ रोटेशन जिसे हम लोग कह सकते हैं, वो क्लॉकवाइज भी हो सकता है, एंटी क्लॉकवाइज भी हो सकता है, ठीक है, क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज। अब मैं ये अल्किल हैलाइड अगर इसमें डाल देता हूं, और इसमें से अगर मैंने पीपीएल पास कर लिया, पीपीएल पास करने के बाद में मुझे यहाँ पे ऑब्जर्वेशन में क्या मिलता है, कि ये अल्किल हैलाइड यहाँ पे मुझे कौन सा रोटेशन दिखा रहा है, क्लॉकवाइज रोटेशन दिखा रहा है। तो मैं इसे नाम दे देता हूं, ठीक है। अगर क्लॉकवाइज रोटेशन दिखाता है, तो इसे कहा जाता है डेक्स्ट्रो रोटेटरी, ठीक है, सब्सटेंस या फिर कंपाउंड भी कह सकते, डेक्स्ट्रो रोटेटरी कंपाउंड। तो ये इसे हम लोग नाम देते हैं। अगर वो लेफ्ट हैंड साइड में अगर रोटेट होता है, तो इसे जनरली कहा जाता है लीवो रोटेटरी कंपाउंड, ठीक है, दिस इज कंसिडर्ड एज अ लीवो रोटेटरी कंपाउंड, ध्यान में आ रहा है।
तो मुझे आप बता, हमने ये ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म में भी पढ़ा है कि ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म में हमें दो पर्टिकुलरली कंपाउंड्स मिल सकता है, डेक्स्ट्रो रोटेटरी होता है, लियो रोटेटरी होता है, ठीक है, ये पूरा इसका सेटअप होता है, ठीक है। और ये पर्टिकुलरली जो एक्सपेरिमेंट किया जाता है, ये इंस्ट्रूमेंट जो है, ये जो इंस्ट्रूमेंट होता है, ये इंस्ट्रूमेंट का नाम इन्होंने दिया है, दैट इज पोलैरिमीटर, इसको ध्यान में रखना है आपको, ठीक है। सो इट इज कंसिडर्ड एज अ पोलैरिमीटर, पोलैरिमीटर में ये सब पूरी प्रोसेस की जाती है, ये आउटलाइन है उसकी सिर्फ, ठीक है। तो देखो, अगर ये एल्किल हैलाइड मैंने सॉल्यूशन में ले लिया और इसमें से पीपीएल पास कर दिया, तो यहाँ पे मुझे अगर क्लॉकवाइज रोटेशन मिलता है तो मैं इसे क्या लिख सकता हूँ, इसके सामने सिर्फ मैं इतना लिख सकता हूँ, डी, डी का मतलब होता है डेक्स्ट्रो, या फिर इसे मैं क्या लिख सकता हूँ, प्लस, ये भी हमने सीखा है, ठीक है, दैट इज ऑफ प्लस, प्लस या फिर डी, प्लस डी, दोनों क्या बताता है, द रोटेशन इट इज इन अ क्लॉकवाइज डायरेक्शन। तो ये अगर डी अल्किल हैलाइड है और जो पोजीशन बीआर की है वही अगर ओएच की वो ऑक्यूपाई करता है, और इसकी मैंने अगर ऑप्टिकल एक्टिविटी चेक की, तो ये भी मुझे कैसे मिलना चाहिए, डी फॉर्म ही मिलना चाहिए। अगर इसकी ऑप्टिकल एक्टिविटी से ये ऑप्टिकल एक्टिविटी यानी कि रोटेशन अगर मैच हो जाता है, तो नेचुरली व्हाट वी आर हैविंग अ कंफर्मेशन कि हमारे पास में मिलने वाला जो प्रोडक्ट होगा इट इज हैविंग अ सेम टाइप ऑफ कॉन्फिगरेशन, मतलब ये डी है तो ये क्या मिलेगा, डी मिल जाएगा। अगर सपोज ये मेरे पास में डी अल्किल हैलाइड है और प्रोडक्ट का जब मैंने ऑप्टिकल एक्टिविटी निकाल लिया तो वो क्या निकला, एल निकल गया, मतलब प्रोडक्ट का जब मैंने ऑप्टिकल एक्टिविटी कैलकुलेट किया तो वो कौन से रोटेशन में जा रहा है, एंटी क्लॉकवाइज में, तो ये एल हो गया। तो इसे हम क्या कहेंगे, डी था क्या बन गया, एल हो गया, मतलब उल्टा हो गया, पूरा अपोजिट हो गया। तो यहाँ पे क्या हो गया, रिटेंशन हुआ कि इन्वर्शन हो गया, इट गोज विद व्हाट, इन्वर्शन ऑफ कॉन्फिगरेशन। देखो ये बहुत आसान सा कंसेप्ट है, इसे आपको समझ लेना होगा इस तरह से कि अगर किसी प्लेन पोलराइज लाइट में, तो प्लेन पोलराइज लाइट को हम लोग ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड में से अगर पास करते हैं तो हमें दो तरह के ऑब्जर्वेशन मिलते हैं, प्लेन पोलराइज लाइट या तो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट होगा या फिर एंटी क्लॉकवाइज रोटेट होगा। क्लॉकवाइज अगर रोटेट होता है तो उसे क्या कहते हैं, डेक्स्ट्रो रोटेटरी कंपाउंड, अगर एंटी क्लॉकवाइज होता है तो उसे क्या कहते हैं, लियो रोटेटरी कंपाउंड। हमारे पास में जो पर्टिकुलरली रिएक्शन है, ठीक है, इस रिएक्शन को अब देखो और उसको हम लोग इसी पे से हम लोग एक्सप्लेन कर लेते हैं कि जैसे मेरे पास में ये वाला पर्टिकुलरली कंपाउंड है CH3C2H5 और ये बन गया सपोज C3H7, ये ले लिया मैंने BR। सबसे पहले तो कंडीशन चेक करो कि ये ऑप्टिकली एक्टिव हो सकता है, उसके लिए चाहिए चिरल कार्बन, तो ये जो कार्बन है ये कार्बन चिरल है पक्का, ठीक है। अब मैंने अगर इसकी रिएक्शन कर दी KOH के साथ में, ठीक है, अल्कलाइन हाइड्रोलिसिस कर लिया मैंने इसका, तो KOH के साथ में जब रिएक्शन करूंगा तो व्हाट इट इज एक्सपेक्टेड कि ये बीआर किससे सब्स्टिट्यूट होगा, OH से। अब सपोज मेरे पास में ये चीज आ गई यहाँ पे CH3 C2H5 और C3H7, और यहाँ पे क्या आ गया, OH आ गया, ये ठीक है। तो ये जो मैंने बताया अभी इसको मैं रिएक्शन में देख रहा हूं। अब अगर सपोज इस रिएक्शन को मैंने इस तरह से लिख लिया तो ये मेरे पास में जो प्रोडक्ट था ये मेरे पास में डी फॉर्म में था, क्योंकि मैंने पहले ही इसका क्या कर लिया, ऑप्टिकल एक्टिविटी निकाल, तो मुझे पता चला मेरे पास में जो अल्किल हैलाइड है वो कौन से फॉर्म में, डेक्स्ट्रो फॉर्म में। फिर मैंने रिएक्शन करने के बाद में मेरे पास में जो प्रोडक्ट आया, फिर मैंने चेक किया उसकी ऑप्टिकल एक्टिविटी, इसकी ऑप्टिकल एक्टिविटी जब चेक की तो वो कौन से फॉर्म में आ गई, डी फॉर्म में आ गई, मतलब ये भी मुझे कौन से फॉर्म में मिल गया, डी फॉर्म में। इसका मतलब इसका कॉन्फिगरेशन और इसका कॉन्फिगरेशन क्या बना, सेम। इसकी स्टीरियो केमिस्ट्री और इसकी स्टीरियो केमिस्ट्री क्या बनी, सेम। अगर ये अल्किल हैलाइड से मुझे सेम टाइप का, अगर सेम कॉन्फिगरेशन का प्रोडक्ट मिलता है तो यहाँ पे हुआ क्या है, यहाँ पे क्या हुआ है, इट इज कंसिडर्ड एज अ रिटेंशन ऑफ कॉन्फिगरेशन। ओके, अगर सपोज मेरे पास में इस तरह का प्रोडक्ट मिलता है जो मैंने अभी लिखा है, ठीक है, CH3 C2H5 and that is of C3H7, इस तरह का अगर प्रोडक्ट मिलता है तो ठीक है। मैंने आप यहाँ पे ये प्रोडक्ट नहीं है मेरे पास में, मेरे पास में कौन सा प्रोडक्ट मिल गया, ये वाला प्रोडक्ट मिल गया। अगर ये प्रोडक्ट मिलता है तो फिर क्या होगा, देखो कि ये प्रोडक्ट मेरे पास में कौन सा था, डी फॉर्म में था। जब मैंने ऑप्टिकल एक्टिविटी इस प्रोडक्ट की निकाल के देखी तो वो मुझे कौन सा फॉर्म में, लियो फॉर्म में मिल गया। इसका मतलब ये कौन सा फॉर्म हो गया, उसका लियो फॉर्म हो गया। तो मेरे पास में जो सब्सट्रेट था वो डेक्स्ट्रो था, जो प्रोडक्ट मिला वो लियो था। इसका मतलब ऑप्टिकल एक्टिविटी क्या हो गई, एक दूसरे के अपोजिट हो गई। अपोजिट हो गई मतलब क्या हो गया, अगर डी से यहाँ पे मुझे डायरेक्ट एल मिलता है तो ये कौन सा प्रोसेस हो गया, इन्वर्शन ऑफ कॉन्फिगरेशन। ठीक है, तो अब
अगर हम लोग SN1 और SN2 रिएक्शन मैकेनिज्म को देखते हैं, तो SN1 में क्या हुआ था, SN1 में हमारे पास में दो प्रोडक्ट्स थे, एक था विद रिटेंशन और विद इन्वर्शन। ये कैसे पता चला कि इसका रिटेंशन हो और इन्वर्शन ये दोनों प्रोडक्ट्स मिल रहे हैं? हुआ ये कि ऑप्टिकल एक्टिविटी जब डिफाइन की गई उन दोनों प्रोडक्ट्स की, तो उसमें जनरली हो सकता है कि देयर इज अ फॉर्मेशन ऑफ व्हाट डेक्सट्रो रोटेटरी एंड यू रोटेटरी प्रोडक्ट्स मिल सकते थे। लेकिन SN2 में क्या हुआ, एक ही प्रोडक्ट मिला। SN2 में जब एक प्रोडक्ट मिला तो उसमें हमने बताया था कि उसमें सिर्फ और सिर्फ क्या हो रहा है, इन्वर्शन हो रहा है। ये कैसे पता चला, फिर से वही बात आ गई, ऑप्टिकल एक्टिविटी हमने चेक कर ली, तो पर्टिकुलर सब्सट्रेट की ऑप्टिकल एक्टिविटी और प्रोडक्ट की ऑप्टिकल एक्टिविटी, दोनों की ऑप्टिकल एक्टिविटी एक दूसरे के अपोजिट आ रही थी SN2 में, ठीक है। सो दैट इज व्हाई देयर इज ओनली वन काइंड ऑफ अ कांसेप्ट दैट इज कंसीडर्ड एज अ इन्वर्शन ऑफ कॉन्फिगरेशन, ठीक है। अब इसको और थोड़ा सा डिटेल में लेके जाते हैं। जैसे कि हमने बताया था कि SN1 रिएक्शन कौन से वाले अल्किल हैलाइड दिखाते हैं, टर्शियरी अल्किल हैलाइड्स दिखाते हैं, ठीक है। तो SN2 रिएक्शन कौन दिखाता है, प्राइमरी अल्किल हैलाइड्स दिखाते हैं। अब ये मैंने तो पूरा लिख लिया यहाँ पे, हो सकता है आपने नोट भी कर लिया होगा या फिर बुक में भी मिल जाएगा। वी विल कंपेयर दिस इन टर्म्स ऑफ इट्स रिएक्शन, ठीक है। देखो कैसे, अगर सपोज हम SN1 और SN2 की बात करते हैं, ठीक है, तो SN1 और SN2 में हुआ ये कि यहां पर जब पर्टिकुलरली ये रिएक्शन मैंने की, तो ये रिएक्शन में ये कार्बन कैसा है, ये है टर्शियरी टाइप का कार्बन। तो टर्शियरी टाइप का कार्बन है तो यहाँ पे जो रिएक्शन मैकेनिज्म होगा वो कौन सा होगा, SN1 टाइप का होगा। SN1 टाइप का रिएक्शन मैकेनिज्म होगा तो वहां पे कितने प्रोडक्ट्स मिलेंगे, दो प्रोडक्ट्स मिलेंगे। कौन से मिलेंगे, विद द रिटेंशन, और दूसरा कौन सा मिलेगा, विद द इन्वर्शन, ठीक है, फाइन। अब दूसरा मैंने सपोज ये लिख लिया, ये ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड है लेकिन ये टर्शियरी कार्बन नहीं है, ठीक है। सो ये मैंने BR लिख लिया इस तरह से, और इसे मैंने क्या कर दिया, सपोज मैंने अब ऑप्टिकली एक्टिव दिखाना है तो इसके लिए हमें यहाँ पे डिफरेंट एटम्स या फिर ग्रुप्स को अटैच करना होगा। लेकिन मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ, इट इज ऑफ व्हाट टाइप ऑफ, इट इज अ प्राइमरी, मतलब इसके साथ में ज्यादातर कितना होगा, एक ही कार्बन अटैच होगा, बाकी के दो जो रहेंगे, सपोज यहाँ पे मैंने H लिख लिया और यहाँ पे कुछ और लिख लिया, सपोज इट इज लाइक दिस, यहाँ पे मैंने सपोज H है, CH3 है, BR है, और आई विल गो फॉर दिस वन, दैट इज ऑफ OH है सपोज, ठीक है, या फिर कोई भी नेक्स्ट पर्टिकुलरली कोई सब्स्टिट्यूएंट यहाँ पे है। तो इस तरह से अगर मैंने इसको प्राइमरी लिख लिया, तो प्राइमरी लिखने के बाद में यहां पर मैं इसका अगर एक्वियस KOS से अगर इसका सब्स्टिट्यूशन कर लेता, ठीक है। सो डोंट गेट कंफ्यूज कि यहाँ पर OH है तो फिर इसका होगा या नहीं होगा, विल जस्ट गो विद द सिंप्लीफाइड वे कि अगर हम इसका क्या कर लेते हैं, अल्कलाइन हाइड्रोलिसिस कर लेते हैं, तो यहाँ पे ये प्राइमरी कार्बन है, प्राइमरी कार्बन है तो यहाँ पे सिर्फ हमें क्या मिलेगा, इन्वर्शन ऑफ कॉन्फिगरेशन मिलेगा। और प्रॉब्लम ये है कि ये OH भी यहाँ पे सब्स्टिट्यूट हो रहा है, तो पॉसिबिलिटी हम लोग यहाँ पे कोई एक्स कंसिडर कर लेते हैं लाइक दिस, ताकि हमें वो, और BR नहीं होना चाहिए, ठीक है। सो इट इज लाइक दिस कि यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पे OH मिलेगा, यहाँ पे H मिलेगा, यहाँ पे CH3 होगा, और यहाँ पे सपोज कोई दूसरा एक्स है, ठीक है, या फिर इन दोनों का भी क्या हो सकता है, अल्कलाइन हाइड्रोलिसिस हो सकता है। सो बेटर वे विल गो विद दिस वन कि ऑप्टिकली एक्टिव अगर इसे दिखाना है तो मैं, ठीक है, यहाँ पे लिख लेता हूँ CN, ठीक है, बेटर वे आई विल गो विद दिस वन, दैट इज ऑफ CN लिख लिया। अब देखो यहाँ पे जब मैंने OH को रिप्लेस कर दिया BR से, सो यहाँ पे क्या हुआ, एक ही प्रोडक्ट मिला, एंड दैट इज कंसिडर्ड एज अ इन्वर्शन ऑफ कॉन्फिगरेशन, ठीक है। अब इसमें एक ही प्रोडक्ट मिलता है तो हमें ऑप्टिकल एक्टिविटी समझ में आ जाएगी, क्योंकि इसमें और एक कंसेप्ट आता है, द कंसेप्ट इज रेसिमिक मिक्सचर, ये भी हमने पढ़ा है, ठीक है, रेसिमिक मिक्सचर। अब रेसिमिक मिक्सचर किसे कहा जाता है, रेसिमिक मिक्सचर जनरली कहा जाता है, इट इज हैविंग अ 50% डेक्स्ट्रो प्लस 50% लियो कंपाउंड्स का अगर मिक्सचर है तो उसे जनरली कहा जाता है रेसिमिक मिक्सचर। जैसे कि इसमें देखो, ये अगर मैंने डेक्स्ट्रो फॉर्म में ले लिया, ठीक है, ये अगर मैंने डेक्स्ट्रो ले लिया तो यहाँ पे रिटेंशन हो रहा है, मतलब ये कौन सा बन रहा है, डेक्स्ट्रो बन रहा है, ये कौन सा हो रहा है, इन्वर्शन, तो ये कौन सा बन रहा है, लियो फॉर्म बन रहा है। हमने बताया था कि दोनों की पॉसिबिलिटी कितनी बनती है, 50-50%, तो ये भी 50% बन सकता है, ये भी 50% बन सकता है, तो 50-50% अगर लियो और डेक्स्ट्रो का फॉर्म बन रहा है तो ये एक्चुअली क्या बन रहा है, यहाँ पे ये बन रहा है इसका रेसिमिक मिक्सचर, ये ध्यान में आ गया। देखो थोड़ा SN1 SN2 को अगर रिवाइज करते हैं तो हमने ये सब चीजें उसमें डिस्कस की थी कि 50% अटैक पॉसिबल है बैक साइड एंड फ्रंट साइड,
सो नेचुरली यहाँ पे जो बनने वाला प्रोडक्ट रहेगा विथ रिटेंशन, मतलब डेक्सट्रो का डेक्सट्रो कितना बनेगा 50, और डेक्सट्रो का लियो भी कितना बनेगा 50% बनेगा। तो 50-50% अगर ये दोनों मिल जाते हैं और ये एक मिक्सचर हमारे पास में प्रोडक्ट में बन जाता है, तो उसे हम लोग क्या बनते हैं, रेसिमिक मिक्सचर बनते हैं। ठीक है, अब ये रेसिमिक मिक्सचर जो होता है ये जनरली क्या होता है, ऑप्टिकली इनएक्टिव होता है। ठीक है, ऑप्टिकली इनएक्टिव। अब ये ऑप्टिकली इनएक्टिव क्यों होता है, क्योंकि जब हम इस पर्टिकुलर प्रोडक्ट का मिक्सचर का अगर हम लोग सोल्यूशन लेते हैं टेस्ट ट्यूब में और उसमें से अगर पीपीएल पास करेंगे, तो जितना डेक्सट्रो रोटेट करेगा उतना ही इक्वल एंड अपोजिट में कौन रोटेट करेगा, लियो, बराबर है। तो इसी वजह से वहां पे टोटल ऑप्टिकल एक्टिविटी क्या बन जाती है, जीरो। तो हम लोग ये नहीं कह सकते कि यहाँ पे ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड लिया था और प्रोडक्ट में ऑप्टिकली इनएक्टिव कंपाउंड बन गया। कंपाउंड ऑप्टिकली एक्टिव ही है, लेकिन उसका जो प्रोपोर्शन है वो प्रोपोर्शन 50-50% होने के कारण, दैट इज ऑफ डेक्सट्रो एंड लियो का 50-50 प्रोपोर्शन होने के कारण वहां पे उसकी ऑप्टिकल एक्टिविटी जो है दैट बिकम्स अ जीरो, एंड दैट इज व्हाई दिस पर्टिकुलर मिक्सचर इज कॉल्ड एज रेसिमिक मिक्सचर एंड इट इज ऑलवेज बीन ऑप्टिकली इनएक्टिव। ठीक है, तो रेसिमिक मिक्सचर का डेफिनेशन इस तरह से बना सकते हैं, दैट इज अ इक्विमोलर मिक्सचर ऑफ 50% dextro and 50% लियो फॉर्म, सो देन इट इज कंसिडर्ड एज अ रेसिमिक मिक्सचर, और उसमें दोनों की ऑप्टिकल एक्टिविटी इक्वल एंड अपोजिट अगर जाती है तो नेचुरली दैट कंसिडर एज अ ऑप्टिकली इनएक्टिव कंपाउंड। तो अब इसमें से एक कंक्लूजन इस तरह से निकलता है कि अगर कोई एल्किल हैलाइड SN1 रिएक्शन फॉलो करेगा, ठीक है, तो वो कौन सा मिक्सचर जनरेट करेगा, रेसिमिक मिक्सचर, यानी कि इसकी ऑप्टिकल एक्टिविटी आपको कैसे मिलेगी, जीरो। ये ऑप्टिकली कैसा रहेगा, इनएक्टिव रहेगा। वही अगर कोई एल्किल हैलाइड कौन सा मैकेनिज्म फॉलो करता है, SN2 मैकेनिज्म फॉलो करता है, तो वहां पे आपको कुछ ना कुछ ऑप्टिकल एक्टिविटी मिलेगी, लेकिन कैसे मिलेगी, ये अगर समझो आपके पास में डेक्सट्रो फॉर्म में है तो ये कौन से फॉर्म में आएगा, यहाँ पे ये फॉर्म आएगा आपके पास में लियो फॉर्म। अगर इस तरह का कोई ऑब्जर्वेशन मिलता है तो हम बता सकते हैं कि वो कौन सा मैकेनिज्म फॉलो कर रहा है, SN2 मैकेनिज्म फॉलो कर रहा है। ओके, ठीक है, तो ये एक्चुअली होता है कंसेप्ट फॉर द डिटरमिनेशन ऑफ ऑप्टिकल एक्टिविटी टू प्रूव वेदर द पर्टिकुलर रिएक्शन मैकेनिज्म हैविंग द प्रोडक्ट विद द सेम टाइप ऑफ कॉन्फिगरेशन और विद द अपोजिट टाइप ऑफ कॉन्फिगरेशन। इज दैट ओके, तो हमारे पास में यहाँ पर कंसेप्ट कौन से हैं, पहला तो चिकल कार्बन जिसमें चारों वैलेंसी कैसी होती है, डिफरेंट होती है। दूसरा आता है ऑर्डिनरी लाइट विच वाइब्रेट्स इन ऑल द प्लेन। तीसरा आता है पोलराइजर या फिर निकोल्स प्रिज्म जो कैल्साइट मटेरियल से बनाया जाता है, मिनरल से बनाया जाता है, ठीक है, वो पोलराइज करता है ऑर्डिनरी लाइट को, कन्वर्ट करता है किसमें, प्लेन पोलराइज लाइट में वो कन्वर्ट कर देता है, ठीक है, जिसमें क्या होगा, एक ही वाइब्रेशन होगा। ठीक है, तो सिंगल वाइब्रेशन होगा तो उसे हम लोग क्या कहेंगे, पीपीएल कहेंगे, और उसे ही दूसरा नाम क्या दिया था हमने, मोनोक्रोमैटिक लाइट, जिसकी सिंगल वेवलेंथ होती है। ठीक है, वो मोनोक्रोमैटिक लाइट वाला या फिर पीपीएल हमें किसमें से पास करना होता है, और सोल्यूशन ऑफ ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड, वो सोल्यूशन में से पीपीएल पास करने के बाद अगर वो पर्टिकुलर पीपीएल क्लॉकवाइज में अगर रोटेट होता है तो उसे क्या कहते हैं, डेक्सट्रो रोटेटरी कंपाउंड। अगर वो लियो में इन द सेंस लेफ्ट साइड में गया तो राइट लेफ्ट हैंड साइड, और एंटी क्लॉकवाइज में गया तो उसे क्या कहते हैं हम लोग, लियो रोटेटरी कंपाउंड। उसका पर्टिकुलर कंसेप्ट हमने यहाँ पे अप्लाई करके देखा है कि हमारे पास में जो पर्टिकुलरली अल्किल हैलाइड था वो दोनों कैसे थे, डेक्सट्रो ले लिया मैंने, ठीक है, अब इन दोनों में से कौन SN1 और SN2 में जाएगा, तो जो पर्टिकुलर SN1 में जाएगा वो कितने प्रोडक्ट बनाएगा, दो। उसमें पॉसिबिलिटी क्या थी, 50-50% डेक्सट्रो और 50% लियो, तो इट इज एक्सपेक्टेड कि इसकी ऑप्टिकल एक्टिविटी आफ्टर द रिएक्शन कैसे आनी चाहिए थी, कंप्लीटली ऑप्टिकल इनएक्टिव आनी चाहिए थी, क्योंकि डेक्सट्रो और लियो कितने बन रहे, 50-50% बन रहे, और इस पर्टिकुलर जो पर्टिकुलर अल्किल हैलाइड लिया था उस पर्टिकुलर अल्किल हैलाइड में जब हम SN2 रिएक्शन या फिर SN रिएक्शन करते हैं तो वहां पे इन्वर्शन हो रहा है, एक ही प्रोडक्ट मिल रहा है, इसकी एक्टिविटी हमें पता चल गई कि ये कैसी है, लियो है, ओरिजिनल कैसा था, डेक्सट्रो, फाइनली कैसा मिला, लियो। अगर यहाँ पे रेसिमिक मिक्सचर मिलता था तो ये भी कौन से मैकेनिज्म में जाता था, SN1, क्योंकि रेसिमिक मिक्सचर कौन से मैकेनिज्म में मिल रहा है, SN1। SN1 में रेसिमिक मिक्सचर क्यों मिल रहा है, क्योंकि OH फ्रंट साइड और बैक साइड दोनों तरफ से अटैक कर सकता है। ठीक है, यहाँ पे अटैक कैसा होगा, ओनली फ्रॉम बैक साइड या फिर अपोजिट साइड कह सकते हैं कंपेयर टू द बीआर, तो इसलिए यहाँ पे मिलने वाला प्रोडक्ट कैसा रहेगा, सिंगल रहेगा। अगर सिंगल प्रोडक्ट मिलता है तो नेचुरली ऑप्टिकल एक्टिविटी दिखाएगा, अगर दो प्रोडक्ट्स बनते हैं तो पॉसिबिलिटी ये हो सकती है कि वहां पे क्या मिलेगा, रेसिमिक मिक्सचर मिल सकता है, वो ऑप्टिकली इनएक्टिव रहेगा। ठीक है,
अब बात आती है और दो तीन कंसेप्ट इसमें है। रेसिमिक मिक्सर तो आपको पता चल गया, उसका कंपोजिशन कैसे होता है, 50-50% एक्स्ट्रैक्ट लियोफॉर्म, और वो ऑप्टिकली कैसे होता है, इनएक्टिव होता है, ठीक है। अब नेक्स्ट कंसेप्ट जो आता है ये वाला, देखो कैसे SN1 रिएक्शन में अब आपको दो प्रोडक्ट्स मिल रहे हैं। अब ये जो दोनों प्रोडक्ट्स हैं, ये दोनों प्रोडक्ट्स की ऑप्टिकल एक्टिविटी एक दूसरे के कैसे है, अपोजिट है। अगर हम लोग इन दोनों का कॉन्फिगरेशन देख लेते हैं तो कॉन्फिगरेशन इस तरह से रहेगा। देखो ये दोनों क्या बनते हैं, स्टेरियो आइसोमर्स। स्टेरियो आइसोमर्स क्यों कहा जा सकता है इनको, क्योंकि इनका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला जो है वो सेम है, लेकिन इनकी ऑप्टिकल एक्टिविटी दिस इज डिफरेंट, या फिर उसका कॉन्फिगरेशन जो है वो कॉन्फिगरेशन कैसे होगा, दे आर डिफरेंट, ठीक है। अब वो कैसे डिफरेंट है, तो इट्स वेरी सिंपल कि इसमें अगर मैंने यहां पर मिरर अगर सपोज डाल देता हूं दोनों के बीच में, तो आप देख सकते हो कि बोथ आर व्हाट, दे आर द मिरर इमेजेस ऑफ ईच अदर, ठीक है। मैंने यहां पर लिख लिया, दे आर द मिरर इमेजेस ऑफ ईच अदर। लेकिन ये मिरर इमेजेस किस तरह की है, ये मिरर इमेजेस में होगा ये कि मैंने अगर ये पर्टिकुलर कंपाउंड का स्ट्रक्चर उठाकर जैसा का वैसा अगर इस पे रख दिया, तो ये OH इस OH पे ओवरलैप नहीं होता है। ये OH कहाँ आएगा, C2H5 पे आएगा, और ये C2H5 कहाँ पे आएगा, OH पे, अगर मैंने इसको उठा के यहां पर रख दिया, बराबर है। तो इसके सामने मुझे और एक वर्ड लिखना पड़ेगा, नॉन सुपर इम्पोजेबल, ठीक है। तो ये मिरर इमेज कैसी होनी चाहिए, नॉन सुपर इम्पोजेबल मिरर इमेजेस ऑफ ईच अदर अगर है, देन वी कंसिडर दे आर व्हाट वी कंसिडर, दे आर इनांशियोमर्स ऑफ ईच अदर। आइसोमेरिज्म में मैंने बताया था कि आइसोमेरिज्म में ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म है, लेकिन ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म में भी वो पर्टिकुलर वर्ड यूज होता है, दैट इज इनांशियोमेरिज्म। और इनांशियोमर्स किसे कहा जाता है, जो ऑप्टिकली एक्टिव तो है, दैट्स ओके, लेकिन ऑप्टिकली एक्टिव होने के बावजूद भी अगर दोनों में मिरर इमेजेस डाल देते हैं तो वो कैसे होने चाहिए, दे मस्ट नॉट बी अ सुपर इम्पोजेबल, दे मस्ट बी अ नॉन सुपर इम्पोजेबल मिरर इमेजेस ऑफ ईच अदर, ठीक है। तो नॉन सुपर इम्पोजेबल मिरर इमेजेस ऑफ ईच अदर इसे क्या कहा जाता है, इनांशियोमर्स कहा जाता है। इन्हें ही हम लोग स्टीरियो आइसोमर भी कह सकते हैं, बिकॉज इट कम्स अंडर द हेडिंग ऑफ, दैट इज आइसोमेरिज्म का एक पार्ट होता है। और स्टेरियो आइसोमेरिज्म में हम लोग क्या डिस्कस कर रहे हैं, ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म। अब ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म में क्या होता है, एक कौन सा फॉर्म होता है, एक फॉर्म होता है डेक्स्ट्रो, एक फॉर्म होता है लियो, ये ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म का हो गया। और डेक्स्ट्रो और लियो दे आर व्हाट, नॉन सुपर इम्पोजेबल मिरर इमेजेस, सो दैट इज व्हाई दे बोथ दे आर कॉल्ड एज व्हाट, इनांशियोमर्स। तो इनांशियोमर्स इट इज अ कंसेप्ट विच इज रिलेटेड विद ऑप्टिकल आइसोमर्स, इनांशियोमर्स दे आर द कंसेप्ट इट इज रिलेटेड विद ऑप्टिकल आइसोमर्स, लेकिन ऑप्टिकल आइसोमर्स कब, जब बोथ दे आर नॉन सुपर इम्पोजेबल मिरर इमेजेस ऑफ ईच अदर, ठीक है। तो और एक नया कंसेप्ट आ गया, दैट इज कंसिडर्ड एज अ इनांशियोमर्स, ठीक है। सो दिस इज ऑल अबाउट व्हाट वी प्रूव, दैट इन SN1 एंड SN2 रिएक्शन बाय द हेल्प ऑफ ऑप्टिकल एक्टिविटी, वेदर दिस गिव्स अ रिटेंशन ऑफ कॉन्फिगरेशन और इन्वर्शन ऑफ कॉन्फिगरेशन। देखो इसे ही हम लोग अगर थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर में लिखते हैं तो थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर में क्या होगा, देखो इफ सपोज आई एम हैविंग अ कंसेप्ट लाइक दिस, इफ ओके थ्री डायमेंशनल में अगर हम लोग ड्रॉ करते हैं तो, सो वट वी आर हैविंग, सपोज बी आर, दिस इज ऑफ एच, सपोज आई ड्रॉ दिस वन एज अ CH3 एंड इफ आई ड्रॉ दिस वन एज अ C2H5, सो कैन वी हैव अ 3D स्ट्रक्चर, यस ऑफ कोर्स। यहां पर हमारे पास में जो है वो चारों के चारों वैलेंसेस कैसी है, डिफरेंट है, सो दैट इज व्हाई वी कंसीडर दैट दिस इज ऑप्टिकली एक्टिव। सपोज मैंने इसे कंसीडर कर दिया व्हाट, डेक्स्ट्रो रोटेटरी, ठीक है, डेक्स्ट्रो रोटेटरी ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड मैंने इसे कंसीडर कर दिया। अब मैं अगर इसमें KOH की रिएक्शन कर लेता हूं तो इट इज एक्सपेक्टेड दैट कि KOH की रिएक्शन अगर करूंगा तो यहां पर क्या होगा, BR का सब्स्टिट्यूशन होगा किससे, OH से। अब मैं इसमें थोड़ा सा चेंजेस कर लेता हूं, यहां पे मैं CH3 लिखता हूं और यहां पे लिख लेता हूं सपोज C2H5, ताकि ये क्या हो जाए, टर्शरी कार्बन हो जाए। तो टर्शरी कार्बन होने के बाद यहां पर क्या होगा, डेक्स्ट्रो का हमें क्या मिलेगा, डेक्स्ट्रो, और डेक्स्ट्रो का और एक कौन सा मिलेगा, लियो। तो हमें क्या करना होगा, दो प्रोडक्ट्स थ्री डायमेंशनल में निकालने होंगे, लेकिन दे मस्ट बी अ
मिरर इमेजेस मतलब कौन से वाले, नॉन सुपर इम्पोजिबल। तो ये OH इस तरह से दिखाएंगे। देखो अगर डेक्स्ट्रो का डेक्स्ट्रो चाहिए तो ये इमेज जैसे कि वैसे यहां पे हमें निकालनी होगी। इट इज लाइक दिस CH3, ये क्या बना OH, और यहां पर ये बनता है दैट इज ऑफ C2H5, और ये जो बना ये क्या बना यहाँ पे C3H7। देखो कॉन्फिगरेशन कैसा है, सेम है। तो डेक्स्ट्रो का क्या मिलेगा, डेक्स्ट्रो, तो इसका मतलब ये यहाँ पे क्या हो गया, रिटेंशन ऑफ कॉन्फिगरेशन हो गया। लेकिन हमें और एक प्रोडक्ट मिल रहा है, डेक्स्ट्रो तो मिल ही रहा है, दूसरा कौन सा मिल रहा है, लियो। लियो मतलब ये क्या होगा, लियो मतलब डेक्स्ट्रो की क्या होगी, मिरर इमेज होगी। मिरर इमेज होगी तो वो कैसे दिखेगा, देखो इट इज लाइक दिस CH3, दिस इज व्हाट OH, ठीक है। अब ये जो है ये इस तरह से दिखेगा, ये देखो ये बना आपका C3H7 बराबर, और ये जो बन रहा है ये कौन सा बन रहा है, ये बन रहा है आपका C2H5। अगर मैंने इसमें से मिरर अगर ड्रॉ कर देता हूं तो ये देखो ये बोथ दे आर लुकिंग लाइक दैट, दे आर नॉन सुपर इम्पोजिबल मिरर इमेजेस ऑफ ईच अदर, है ना। तो ये कौन सा फॉर्म बन गया इसका, लियो फॉर्म बन गया। तो नेचुरली होगा ये कि जब किसी अल्किन हैलाइड से आपको प्रोडक्ट्स मिलते हैं और ऑप्टिकल एक्टिविटी आप अगर डिटरमाइन करते हो, आइदर यू आर गेटिंग अ डेक्स्ट्रो आइदर यू आर गेटिंग अ लियो, तो वो सिंगल प्रोडक्ट बना रहा है। अगर आपके पास में रेसिनिक मिक्सचर बना रहा है तो इसका मतलब क्या होगा, वो 50% डेक्स्ट्रो और 50% क्या बना रहा है, लियो बना रहा है। या तीसरी कंडीशन हो सकती है कि आपके पास डेक्स्ट्रो है और आगे वो क्या बना रहा है, लियो बना रहा है, तो वहां पे एक्चुअली क्या हुआ, इन्वर्शन ऑफ कॉन्फिगरेशन होके सिंगल प्रोडक्ट बन रहा है। मतलब होगा ये कि हम लोग इसे डिफाइन कर सकते हैं, अगर डेक्स्ट्रो कंपाउंड है और डेक्स्ट्रो का आपको डेक्स्ट्रो मिलता है तो वो क्या बना, रिटेंशन ऑफ कॉन्फिगरेशन, ये क्या हो गया रिटेंशन। अगर डेक्स्ट्रो का आपके पास में लियो मिलता है तो ये क्या हो गया, इन्वर्शन ऑफ कॉन्फिगरेशन हो गया, है ना। और डेक्स्ट्रो का अगर आपके पास में D+L 50-50% अगर मिलता है तो ये क्या बन गया, रेसिनिक मिक्सचर बन गया, ठीक है। अब ये रेसिनिक मिक्सचर कौन सी इसमें बनता है, SN1 में बनता है। डेक्स्ट्रो का डेक्स्ट्रो तो और हमारे पास में है, डेक्स्ट्रो का क्या बन रहा है, लियो बन रहा है, तो ये कौन सी इसमें जाएगा, SN2 हो जाएगा, बराबर, ठीक है। सो दिस इज ऑल अबाउट व्हाट, दैट इज स्टीरियोकेमिस्ट्री ऑफ द ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड ऑफ द अल्किल हैलाइड, ठीक है। तो दैट इज एक्चुअली द कंसेप्ट व्हाट वी आर डिस्कसिंग अबाउट, दैट इज कि स्टीरियोकेमिस्ट्री ऑफ अल्किल हैलाइड में जब हमने SN रिएक्शन सीखी है, तो SN रिएक्शन में जो अब हम बता रहे हैं कि वो दो प्रोडक्ट मिला बना रहा है, एक प्रोडक्ट बना रहा है, ऐसे अटैक हो रहा है, वैसे अटैक हो रहा है, तो उसको प्रूव करने के लिए हमने किसका यूज किया, ऑप्टिकल एक्टिविटी का यूज किया, जिसकी वजह से हम लोग प्रूव कर पाते हैं कि वहां पे दो प्रोडक्ट बनेंगे, एक प्रोडक्ट बनेगा लाइक दिस, ठीक है। तो इस हिसाब से उसका मैकेनिज्म फिर डिजाइन हुआ, ठीक है। सो आई होप यू अंडरस्टैंड ऑल द थिंग्स, ओके, यू जस्ट गो विद योर बुक्स, रेफरेंस बुक्स, व्हाटएवर यू हैव, एंड आफ्टरवर्ड्स इफ यू हैव एनी काइंड ऑफ अ डिफिकल्टी वी विल डिस्कस, राइट। सो थैंक यू। सो दिस इज ऑल अबाउट, वी विल सम अप विद सम अप अ पर्टिकुलर दिस सेशन, दिस कंसेप्ट, वी विल गो विद द बीटा एलिमिनेशन इन द next particular session, right? So we will discuss which one, beta elimination, in the next session. So thank you so much.